गाइस, वेलकम बैक टू कुकिंग विद नाज़नीन चैनल। तो ये है मेरा माइक्रोवेव जो मेरे ये सब किचन सेट के लिए बने हैं। तो मैं गरम किसमें करूँगी, इसलिए मैंने पापा से माइक्रोवेव बना दिया। इधर देख सकते हैं टाइमर के लिए है, पावर लेवल, ग्रिल का है, क्लॉक प्रेस, पाउज एंड कैंसिल का भी है। पाउज और कैंसिल, हाँ मैं भूल गई थी क्योंकि थोड़ा दूर से नहीं दिखता है ना। तो इसके अंदर मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे एक प्लेट भी है जो घूमता नहीं है, इसके ऊपर ऐसे खाना रख देना है। हाँ, तो आप सोच रहे होंगे स्विच कहाँ है, इसको ऑन कैसे करेंगे। तो स्विच है इस तरफ। कितनी क्यूट सी और छोटी सी स्विच है। चलो इसको ऑन करते हैं। अब सोच रहे होंगे आवाज़ भी नहीं आ रहा है। इसमें आवाज़ नहीं आता है, लाइट जलता है। देख सकते हैं अंदर यहाँ पे सेटिंग्स है और यहाँ पे लाइट आ रही है। और यहाँ पे चलो ट्रायल के लिए एक खाना मंगवाते हैं। ऑर्डर प्लीज़। तो हमारे लिए आया है इडली और सांभर ट्रायल के लिए। पहले इडली से शुरुआत करें। तो हमने इडली अंदर डाल दिया है और ऑन भी करते हैं। तो जो टाइमर सेट कर देते हैं, पावर लेवल। अभी ये बन रही है। इसको थोड़ा सांभर को साइड में कर लेते हैं। देख सकते हैं हमारा इडली बहुत गर्म हो गया। चलो इसको यहाँ पे रख देते हैं। ये गरम हो गया, वो बहुत गरम हो गया। आप मज़ा आएगा खाने में। सांभर गरम हो रहा है। चलो खुल गया। वाओ, देख सकते हैं सांभर भी बहुत गरम लग रहा है। वाओ, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। देख सकते हैं आप। इसको स्विच ऑफ कर देते हैं। ये ऑफ हो गई है और लाइट भी नहीं आ रही है। और इधर देख सकते हैं। तो और इधर आप देख सकते हैं मेरा किचन। और ये वाइट है आपके लिए, ये वाइट है मेरी बहन के लिए और ये तुम्हारे लिए। तो मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ। मेरी बहन का भी यहाँ पे किचन है। और मम्मी ने आज बनाया है बिरयानी, आज लंच के लिए इस घर पर। और यहाँ पे है स्पून और यहाँ पे सलाद और बाकी सब मुझे नहीं पता। यहाँ पे सलाद और यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों मैच कर रहा है। ओके, अभी तो मैंने इसको ढक दिया है ताकि है ना ये गर्म ही रहे, वापस से ठंडा ना हो। मेरे पापा आ गए, स्नैक्स का बॉक्स। मेरे पापा आ गए हैं और अभी हम थोड़ी देर के बाद लंच करेंगे बिरयानी। और मैंने यहाँ पर चोको स्टिक्स और थोड़े कैंडीज रखे हैं। अब मैं आपको तो गाइस यहाँ पे है वॉश बेसिन, बाथरूम और यहाँ पे नमक सब है, दाल चावल। और यहाँ पे है ये स्टिक्स, चोको स्टिक और इसके अंदर थोड़े से कैंडीज और जेम्स। बाय।